कुछ कुछ आयुर्वेदिक दवाई के बारे में बताओ दीदी। हम लोग हमारे बच्चे लोगों को सर्दी खांसी होता था हाँ, सर्दी खांसी के तो बारे में ही प्योर बता दो। गाय का घी ले लेते थे। हाँ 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 हाँ, प्योर एकदम अपने हाँ हाथ का बनाया हुआ हाँ मलाई को जमा कर देते थे कटोरा में, मतलब रखले रहते थे। हाँ हाँ अभी भी मेरे घर में होगा प्योर घी का घी। तो हाँ। बच्चे को सर्दी खांसी होता था तो बढ़िया अच्छा कांचा अदरक को ले लेते थे। 50 ग्राम 100 ग्राम। और अदरक को बढ़िया धो धा के छील देते थे। और अदरक को मतलब हल्का हल्का दरकूटा ऐसे छोटे छोटे, चाहे आजकल तो मशीन है घिसनी, ऐसे ऐसे घिस दिए। और अदरक को घी में अच्छा इतना सा घी डाल दिए, अदरक को लाल होते तक भून देते थे घी में। और उतने मात्रा में गुड़ को डाल देते थे। गुड़ को गुड़ को थोड़ा सा। थोड़ा सा नहीं, ये तो मतलब इतना अदरक का मुरादा है तो इतने बहुत ज्यादा बनाते थे। हाँ, हम तो डिब्बा में बना के रख देते थे। अच्छा, डिब्बा में बना के रखना है उसको। हाँ, रख देते हैं, जैसे साफ सुथरा शीशा का डिब्बा हो गया। हम्म। हाँ, तो रख देते थे। कटोरा उटोरा में तो थोड़ा ज़्यादा दिन नहीं बढ़िया लगे, हम्म। रख देते थे। और बच्चे को जैसे मुंह धोते, हाँ, दे देते थे, इतना बड़े खिला देते थे। वो कतम टाइम खाते थे बच्चे लोग। सर्दी खांसी से हम आयुर्वेदिक दवाई खिलाए हमारे बच्चे को, तो हमारे बच्चे जो स्वस्थ छोटा है। वाला बेटा को तो निमोनिया का शिकायत था, तो उसको अभी भी हो जाता है। बड़ा वाला बेटा को सर्दी खांसी भरसक नहीं होता है, साल भर में एक आध बार हो जाता है। तो छोटा बच्चा नहीं खाया मतलब अदरक वाला। खाया, लेकिन उसको थोड़ा सा निमोनिया का शिकायत हो गया था ना। जैसे निमोनिया वाला को नहीं बता पाऊंगी, लेकिन वो भी अब निमोनिया थोड़ा लेता है बच्चा को। हाँ, लेकिन अगर हम अदरक और घी का और गुड़ का सेवन करते हैं तो निमोनिया भी धीरे धीरे छूट जाता है। ठीक भी हो गया मतलब हाँ, धीरे ठीक है। धीरे। अब मेरे बच्चे बड़े बड़े हो ठीक। गए, ठीक हो गए। और दूसरा कोई घरेलू दवाई, दूसरा उपाय, घरेलू उपाय बताइए। घरेलू दवाई अब काढ़ा भी बना के पियाते हैं, जैसे उसमें शक्कर नहीं डालते। तुलसी के पत्ता, काली मिर्च, अदरक, बिना चाय पत्ती का, चाहे चाय पत्ती एकदम नहीं की मात्रा में, शाम सुबह काढ़ा बना के दीजिए। और उसमें भी नहीं, अगर आपके बच्चा शाम को ठाँ एकदम जल्दी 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 1-1 मिनट में 2-2 बार 3-3 बार खांस रहा है, तो एक घरेलू दवाई बता रही हूँ। अच्छा, कुनकुना जैसे मुंह में हम सहाते भर पानी को रख सकते हैं 1 सेकेंड, तो पानी में थोड़ा मुंह में कड़वा सहाते तक नमक को 1 चम्मच डाल दिए पानी में, और गिलास में पकड़ने लगे, और 6-7 बार कर कर कैसे पूरक दे पानी को। अगर बच्चा कितना भी खांस रहा है, रात में अगर चैन से नहीं सोतेगा तो मैं दवाई बताने नहीं जाऊंगी किसी को। छोटे बच्चे के लिए बताइए। छोटे बच्चे नहीं, बड़े बच्चे के लिए। छोटे के लिए, हो छोटे। छोटे के लिए तो भाई देखिए नाश, मतलब एकदम छोटा बच्चा को तो भाई थोड़ा सा अब क्या उसके लिए सावधानी जरूरी है कि सावधानी नहीं, छोटे बच्चे को भी मधुरस, तुलसी का पत्ता, तुलसी का पत्ता, को अदरक का रस रस, को, अदरक का एक थोड़ा एक सा बूंद रस रस और थोड़ा सा मधुरस, और उसको मिला के। नहीं, सुनोगे तब तो। हाँ। मतलब 2-3 बूंद अदरक का रस और 2-3 बूंद जैसे बच्चा सह सके, और अदरक का रस और तुलसी का रस को पहले हम मिक्स किए, और उसमें उतने डाले मधुरस। और पहले अपने चाट के देखो कि बच्चा इसको पी सकता है कि पी सकता है कि हाँ, तो अपने मुंह में पहले डालना। ये तो कहे कि तुलसी का पत्ता भी मुंह में जलन होता है, अदरक भी जलता है। हाँ, तो उसमें थोड़ा सा मधुरस को थोड़ा ज़्यादा बढ़ा देना, और ऐसे हाथ में ले लेके बच्चे को चटा देना। उसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं है। साइड मतलब इफेक्ट बच्चा नहीं है। अंग्रेजी दवाई में बच्चा बेहोश हो जाता है, इसमें नहीं। यही है तो हमारा घरेलू दवाई। अंग्रेजी दवाई भी जरूरी है अगर ज्यादा बढ़ गई खांसी से बच्चा एकदम जकड़ गया है, तो लहसुन को गला मस्त धागा में गूंथ दो ना। हम लोग किए मैंने आजमाइश वाला पूरा चीज बता रहे है भाई, हम करके ठीक किए हैं, उसका बता रहे हैं आप ना, आजमाइश वाला। लहसुन को 7 कली अच्छा बढ़िया लहसुन को धागा में माला बना के, सरसों तेल को थोड़ा कुनकुना गरम करके लहसुन को डुबा दीजिए और उसके गला में बांध दीजिए। अच्छा बांधिए ताकि इसमें साटे रहे लहसुन,
टाइट मत बांधिएगा भाई, गला में बच्चा का फांसी ना बन जाए। इसमें यहाँ सटना चाहिए, ये जो गड्ढा है ना हमारा, इसमें लहसुन सटना चाहिए। इसमें देखिएगा, बच्चा चैन की नींद सोते थे। हम लोग ऐसे ही किए, आजमाइश किया हुआ है। आजमाइश किए दवा है। हाँ। और नहीं जानते हैं छोटा बच्चा के बारे में। वैसे छोटा बच्चा के बारे में अगर सर्दी खांसी निमोनिया हो गया तो ठंडा से अक्सर बचाना चाहिए। समय से 2-3 दिन में समय से नहाना भी है। नहीं नहा, रोज रोज निमोनिया बच्चा को नहीं नहाते हैं, और वो कर लगे उसके लिए जांच भी जरूरी है। अंग्रेजी जांच में तो TLC DLC होता है, इस्नोफिलिया भी नहीं जान रहे उसके। में तो अंग्रेजी डॉक्टर ही जानेंगे उसको। डॉक्टर ज़्यादा बढ़ गया तो डॉक्टर को दिखाना जरूरी है। लेकिन जब स्वस्थ हालत में अगर इसको चटाया जाए तो सर्दी खांसी निमोनिया से नहीं होता है, बचा जा सकता है ना। और हो गया तो हम लोग तो वही अदरक लहसुन पेटू में बांध देते थे और आगे बार के तारू को सेक देते थे ऐसे करके। और यहाँ को सेक देते थे गला को, बस। नहीं लेते थे हम लोग तो बच्चे को सर्दी खांसी के लिए हॉस्पिटल नहीं लगते थे हम लोग, घरेलू दवाई। तो अगर मान लीजिए ज्यादा ही बढ़ गया निमोनिया, सांस परेशानी हो रही है, जैसे बड़े बच्चे हैं तो अस्पताल लेना जरूरी है बड़े बच्चे को भी रात भर खांस रहा है, खांस रहा है तो क्या होता है ना भाई, जो जल्दी जल्दी खांसने वाला का टोंसिल होता है ना। तारू में करके देखिएगा, एक शंख है उसमें, घंट जो मंदिर में जो घंटी का जो रहता है, जो लुरलुरी, वही हमारा एक ग्रंथ में भी है। तो वो जो है आके हमारा नीचे जो सट जाता है, जो हम खाते पीते हैं वहाँ आके ये छाली में सट जाता है। जैसे मान के चलो ऐसे है ना हमारा गर्दन, तो ये आके यहाँ सट जाता है, इसीलिए जल्दी जल्दी खांसी होता है, खांसते हैं। तो भाई बहुत आदमी नहीं जानते हैं, बोलते हैं कि नहीं मेरे बच्चे को टीबी हो जा रहा है, मेरे बच्चे को दमा हो जा रहा है, ये सोचते हैं। ये सोच गलत है। बच्चे को घरेलू उपचार पहले करना चाहिए। गर्म पानी नमक पानी करके उस बच्चा को गलगला करवाओ और क्या कहते हैं सिरप दे दो पीने के लिए। 8 दिन में अगर 2 टाइम करते करते अगर बच्चा का खांसी नहीं छूटेगा ना, तो मैं भाई आजमाइश दवाई है। आजमाइश अंग्रेजी में तो अंग्रेजी में बहुत सारा दवाई है। जैसे घरेलू दवाई छोटे बच्चे के लिए हम लोग जो चलाए हैं करके पूरक दे, तो ये जो घंट है ना वो सुकड़ जाता है, खांसी छूट जाता है। हाँ, बात खत्म करते हैं। जय श्री राम। जय श्री राम। साहेब बंदगी। और इससे छोटे बच्चे का अगर निमोनिया हो गया तो हम लोग जो चलाए हैं उसको महासेप सिरप है, सोल्विन कोल्ड सिरप है, या टेक्सिमो सिरप, सोल्विन कोल्ड सिरप बहुत अच्छा काम करता है। उसको भी उम्र के आधार से डॉक्टर के सलाह के अनुसार से दे सकते हैं। होम्योपैथिक में भी है, बहुत सारा है, इपिकाक है, हिपर सल्फ है 30 पावर का। इसको भी जो है ग्लोबिन के साथ में हम दे सकते हैं। और दीदी जो है नुस्खा बहुत अच्छा बताई है, और से आजमाएं और लाभ लें। वो पॉलिथीन में है